हेलो दोस्तों, कैसे हो। हमारे यहाँ पर हो रही है बारिश, बहुत तेज़ी से हो रही है। हम छाता लिए खड़े हैं, देख लीजिए। हमने सोचा आज सुबह चलो आज बठिया छा देते। हमारा बठिया जो है कंडों वाला छया हुआ नहीं है भाई। सब लोगों ने अपने अपने छा दिए, देख लीजिए, छए हुए हैं, मगर हमारा छया हुआ नहीं है। देख लीजिए ये है। अब वहाँ से लकड़ी काट रहे थे हम लोग, हम और नीलेश, देखो वो सामने पड़ी हुई हैं, दिखा रही, देखो ये छांट रहे थे। तब तक आ गई एकदम बारिश बहुत तेज़ी से। अब बठिया हमारा रुक गया भाई छाने के लिए। अब देखो जब बारिश उरिश बंद होगी तभी छाएंगे, और ये थोड़ा सूख जाए लोग 2 दिन के बाद छाएंगे। अब पानी हमारे यहाँ पर कुल बस गया है भाई, देख लीजिए पानी भरा हुआ है, और अभी इस टाइम बारिश हो रही है। वैसे मैंने क्या सोचा था, कल गए थे हम, खाद के कट्टा लेके आए थे। मैंने सोचा आज चलो सुबह पानी लगाएंगे गन्ना में, तब खाद मार देंगे, मगर अब बारिश होने लगी है, पानी लगाना नहीं पड़ेगा मेरे भाई। अब खाद ही खाद लगाएंगे, थोड़ा और बस जाए फिर खाद ही लगा देंगे। बारिश हो रही है फिलहाल तेज़ी से, उसके बाद मारेंगे खाद, हो जाएंगे निच्चू। क्यों भाई, है ना। और बसते रहे, आ जाएगा मज़ा भाई। जी हमारे केला हैं, जी हमारे केला हैं। इस पे एक गार उस दिन गिर गई थी केले के ऊपर से, वो रखी है। हमारे यहाँ पर केला भी हैं, जिस किसी को भाई चाहिए हो वो आ जाना हमारे घर पे, आप लोगों के लिए हम केला खिलाएंगे। एक गार गिर गई थी उस दिन आंधी में, वो रखी हुई है। अब 2 गारें आने वाली हैं। एक देखो वो दिखाई दे रही है, दिखाएं, वो देखो कबूतर लग रहा है, एक दूसरे केले पे है, यहीं पर है, वो फिलहाल दिखाई नहीं दे। चलो दिखाएं आपको, देखो हम चौरे में चल के। किचकिना हो जाता ना, बारिश जब होने लगती है किचकिना हो जाता है भाई, अच्छा नहीं लगता है। देखो एक जे लगी है जी, एक जे है और एक जे है, 2 हैं। अब जो उधर हो जाएंगी लगभग 2 महीने के बाद, तब खाने लायक कौन सी हो पाएगी। छाता लिए हम बने खड़े हैं। हमारी थोड़ी बाहर जगह बनी हुई है भाई लोगों, बगिया थी हमारी, मैंने वहीं पे जगह अपनी बनवा ली है। ये हमारे यहाँ पर तुलसी जल का पेड़ा है, ये इधर वो है, जिस तरीके से पेड़ों आपको दिखाई दे रहा है, ये उसका है जो के गले में लोग गांव में बच्चे पहनते हैं, वो माला बोलते हैं उसे, पत्थर वाली, उसी का पेड़ है ये है सांसूत का पेड़, आपको दिखाई दे, ये सांसूत का है। ये केला है, ये भी तुलसी जल है। हमारे यहाँ पर बहुत तुलसी जल है। ये छोटा सा पेड़ दिखाई दे रहा है जी, ये आड़ू का है। वो मैंने आपको बता रहे थे वीडियो में कि हमारी पाकड़ है। देखो जब मैंने यहाँ जगह बनाई थी तब ये पाकड़ गाड़ी थी, मगर इस पाकड़ की सिराही बहुत कीमती रहती है कि मिट्टी इधर उधर चढ़ा दी, और पाकड़ भी काफ़ी बीच में है। और जो है कि मिट्टी जब चढ़ा देते हैं शाम के टाइम पे, तो रात में हमारे यहाँ पर ये गैया छुटी हुई हैं ना, गैया बिजरा, ये रात में बिजरा आ जाते हैं तो वो खसा देते हैं मिट्टी को। देखो वो थोड़ी खसी हुई दिखाई दे रही है। आप ये देखो शाम को सही कर देंगे थोड़ी फावड़े से, और फिर रात में पता नहीं हम लोग लेट जाते हैं, फिर रात में आते होंगे बिजरा तो वो खसा जाते हैं। एक बार जो है जब आवाज़ मार के हुए आते हैं, जैसे डरीकने लगते हैं, तब तो सुन लेते हैं, तब तो चलो जा है लटका देते हैं। जब बाजी फिर आकर सोसा जाते हैं तब ये रात में आते हैं, मिट्टी खसा के चले जाते हैं। वैसे मिट्टी हम चौखंटी चढ़ाने के लिए थे इसके, मगर ये चढ़ी हुई है गोल बैसर के ऊपर के लिए, जो हमारे पिताजी हैं उनने चढ़ा दी। हम उस दिन मना करते रहे, बन गए खाना, हमको लगी भूख, हमें लगी है भूख। ये बना रही हैं खाना घर पे, इनकी तबीयत हो गई है ख़राब बहुत ज़्यादा, इनको ठंड लेके आई है, बुखार, पंजा दवा लेके आए।
हमको लग रही दोस्तों भूख। आज सुबह ही सुबह बारिश होने लगी है, खाली चाय नाश्ता किया भाई, खाना बनता है हमारा। भाई हमारे घर पे गैस नहीं है, तुमसे आप लोगों को बताएं या कोई गपशप हाँकने में कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे घर पे बस मिट्टी का चूल्हा है, उसी से हमारी रोटी बनती है भाई। पोहे डंगर हैं हमारे पास, गाय फाएँ हैं, एक आध पड़िया उड़िया है, भैंस तो है नहीं फ़िलहाल। और जो है उसी से कंडों से हमारी रोटी बनती है मिट्टी के चूल्हे पर भाई। हमारे गैस नहीं है। अब थोड़ा बहुत तुम जानते ही हो, थोड़ा बहुत टाइम लगेगा जब खाना बनेगा। और बारिश का मौसम है, बारिश होती है तो इस वजह से थोड़ी दिक्कत हो रही है रोटी में। तुम दिल की धड़कन में रहती हो, रहती हो। ये गाना दोस्तों मेरे लिए बहुत अच्छा लगता है। तुम दिल की धड़कन में रहती हो, रहती हो। बाहों में आ जाओ, धुनों में खो जाओ। बहुत प्यारा गाना है भाई। जी हमारी देखो श्रियाँ बनी हुई हैं, सामने दिखाई दे रही हैं भाई। ये हमारी नहीं है, हाँ फिलहाल अपनी है, हमारे पापा जी की हैं, वो ही रखते हैं श्रियों के लिए। हम तो मना करते हैं, हम जाकर जैसी चीज़ मत रखो, मगर वो नहीं मानते हैं। तो नहीं चलो हुए अपनी राखें अपनी आप चरा के लेके आते हैं। चलो अच्छा देखते हैं घर चल के अंदर खाना में कितनी देरी है अभी, फिर खाना खाएंगे दोस्तों। भूख लग रही है बहुत तेज़ी से, कि हम जो काम करते हैं ना राजमिस्त्री का, तो हमारी आदत पड़ गई भाई कि जो है सुबह को खाना हम सिकते खा लेते हैं। अब जैसे जो लोग काम, जैसे फिलहाल काम तो सभी लोग करते हैं, मगर जो लोग जैसे बाहर काम करने के लिए जाते हैं उनकी बात और, जो नहीं जाते तो उनको लोगों को भूख नहीं लगती पहले 10-11 बजे से पहले जो है भूख ना लगा। तो हमारी ऐसी आदत पड़ी भैया, हम जब से जो काम करने लगे, हम बस दिन निकले तुरंत रोटी मिल जाए, पेट में एकदम नौचन से पड़ने लगती है 7 बजे के टाइम पे। चलो देखते हैं अंदर चल के कितनी देरी है खाना में भाई। अभी भाई हमारे खाना बनने में थोड़ी देरी है। देख रहे हो चूल्हा, चूल्हे के अंदर से धुआं निकलता है भाई। और सब्जी हमारी कटी रखी हुई है। अब बारिश आ गई फिर से, देखो आपको दिखा, बहुत तेज़ी से बारिश हो रही है भाई, देख रहे हो। अरे मज़ा आएगा, बचते रहिएगा। हमारे गन्ना में पानी लगाना नहीं पड़ेगा, खाद रखी हमारे घर पे, खाद मारेंगे भाई, मज़ा आ जाएगा। खूब बारिश हो जाए रफ्ता के, बड़ी बड़ी मोटो बूंदों से बारिश हो रही है। देख लीजिए कितनी तेज़ पानी आ रहा। वो हमारी गाय पड़िया इधर वाली मुनमुन शेड़ी बंधी हुई है, और हम आपको दिखाएं नीलम कड़ी है, डंड के मारे प्याज खोल रहा है। जी सब्जी। हम तो बस छाता लेके अभी बाहर थे, और जैसे अंदर आए वहीं बारिश हो गई बंद, एकदम होने लगी फिर तेज़ी से। जल्दी जल्दी बनाओ रोटी। आपका क्या कहना है बारिश का? बहुत बढ़िया। और गन्ना में पानी लगाने ना आए, पानी ना लगाने 1000 रुपया बचाइए। तो 1000 रुपया भी हमें दे दिए, फिर खर्च करना तो मेरा दे हमें देगा। अरे जब पानी लगाने भैया ना पड़ेगा तो 1000 रुपया अपनी जिंदगी हमें दे दियो, हम खर्च कर ले। हम ले 1000 रुपया गोलगप्पा खाए जाएंगे। हम गोलगप्पा बहुत पसंद से खाते हैं हम भाई, दोनों लोग। गोलगप्पा हम लोगों के लिए बहुत अच्छे लगते हैं। ठंड है बहुत, है ना। मेरा धुआं ही धुआं हो गया है भाई। हमारी जी मिट्टी चूल्हे में से धुआं निकलता है भाई, तुमसे गपशप आती नहीं है। मैंने आपको पीछे अभी बताया ही था कि हमारे गैस नहीं है। हमें वैसे मिट्टी चूल्हे पर खाना भी भाई बढ़िया बनता है, ऐसा कुछ नहीं है, और रोटी भी अच्छी लगती है, मगर गैस पे मज़ा नहीं है। जो भाई साहब मिट्टी के चूल्हे पर है वो गैस पे मज़ा नहीं है।
क्या चीज? दरिया बना ले। नीलम कहती हैं दरिया बना लें, तुम जाकर बना लो। हो जाए यार बारिश थोड़ी तेजी से, और भगवान ने सुन ली है हमारी टेर। फिलहाल हमारी नहीं, भगवान तो भाई सबके ही है। जाएगी। कल मैंने सोचा था ना, कल खेत पर गए थे हम, तो भाई मेढ़े डाल के आए उसमें खेत में, तो हमने सोचा अम्मी चलो अच्छा अब मेढ़े पड़ गई, अब जाएं फरीदपुर गए थे, वहाँ से खाद गट्टे लेके आए थे 2। तो हमने कल सुबह जो है पानी भी लगाएंगे, एक गाय पानी चलता रहेगा, एक गाय खाद जो है बोते रहेंगे खेत में। तो बारिश होने लगी, अब सुबह हो गया काम भाई। अब जो है पानी लगाना नहीं पड़ेगा। अब जो है भाई खाद बची है मारने के लिए। अब जैसे जाए आप लोग इतने खेती बाती करते होंगे, आप लोगों के लिए पता होगा कितनी खुशी होगी। अब जैसे चाहे जो लोग नहीं करते हैं बेचारे, जैसे उनको ये चीज़ का नॉलेज नहीं है बारिश से कितना लाभ है कितना लाभ नहीं है। बारिश से भाई बहुत लाभ है। गन्ना में हर के अंजन का पानी और बारिश का पानी बहुत अंतर है। इस वजह से हमारे लिए आज बहुत खुशी हो रही है कि आज बारिश हो रही है। अब भी बारिश तेज़ी से हो रही है भाई, देख लीजिए बहुत तेज़ी से बारिश हो रही है। हम लोगों की कल हमारे भाई की शादी थी, तो हम लोगों की बहुत तबीयत ख़राब हो गई थी, तो काम भी घर पे बहुत पड़ गया था। तो शाम जो है नीलम के लिए बुखार आ गया था, तो हम डॉक्टर के पास ले गए थे, तो वहाँ से दवा लगा के, तो डॉक्टर जा बोला इनका बीपी जो है थोड़ा डाउन है, बोतल लगवाना पड़ेगी। 90 बीपी निकला इनका, वैसे होना चाहिए डॉक्टर बता रहा था 120, तो 90 है, 30 कम है बीपी। हमारा भी दोस्तों कम है, मगर काम धंधा तुम आप लोग जानते हो, जब काम धंधा करोगे थोड़ा बहुत तो यार घर गृहस्थी में चिंता विंता लगी ही रहती है भाई। इस वजह से हम लोगों का बीपी उठता नहीं है, जल्दी डाउन तो हो जाता है मगर उठता नहीं है। डॉक्टर जा बोला आप लोग जब तक बोतल नहीं लगाओगे तब तक आप लोग थोड़ी देर सही नहीं होगी ना, ऐसे ही चलते रहोगे। तो उन्हें कोई बात नहीं, डॉक्टर बोलता है कि बोतल लगवाओ, तो मैं चलो ठीक लगवा लेंगे भाई। तो आज हम जाने के लिए थे मगर होने लगी है बारिश। का दरिया देखिए भाई, नीलम जा रही हैं डालने के लिए। जो कई किलो की पन्नी हो तो 1.5 किलो की पन्नी है भाई जी, दरिया वाली। बना लो छौंका के फटाफट जल्दी से। आपको दिखाएं हमारी सब्जी में आज क्या क्या बनेगा, देख लीजिए। ये इधर वाले ये आलू हैं, ये इधर वाली ये मिर्च है, और इसके नीचे दिखाई दे रहा है ये है परमल, और इधर वाले ये हैं टमाटर, और इधर वाले ये है प्याज, और हमारे चावल भी बने हुए रखे हैं। ये चावल हैं भाई, सारी सब्जी बस बनने वाली है। अब ये नीलम ये बना रही हैं इधर, हम तो यार नाम भूल जाते हैं, दरिया ये दरिया है। चलो बन जाएगा फिर आप लोगों के लिए हम दिखाएंगे। जो हमको भूख भाई साहब बहुत तेज लगती है, सुबह को हमने आपको बताया था पीछे में, हमने जो हम काम धंधा करता रहता हूँ, तो इस वजह से हमारी थोड़ी एकदम आधी सी आदत पड़ गई। सुबह को 7 बजे बस खाना मिल जाए भाई। बस हमारा दरिया बनना ही वाला है भाई। नीलम डाल गई हैं दूध, बस बनने ही वाला है, बन जाएगा फिर आप लोगों के लिए हम दिखाएंगे। नीलम ले आ रही हैं पन्नी में काजू, ये काजू हैं, डाल दिए इसके अंदर। अब थोड़ी हल्की बारिश पड़ गई है भाई, हम तो जाकर बारिश और हो जाए भाई। ये हमारी आ गई हैं भूरी, इधर आइए, देखो भूरी जा रही हैं अभी। कहाँ बनाऊ तो भीतर
हाँ हम्म। 1 किलो मोबाइल है और 40 एक किलो कितने दे 40 ले 10 रुपया नहीं लेता पैसे ले वो को आई हो 1 किलो चीनी ये ला हम चले यहाँ भैया बनी हो मेरे दरिया हम खाने के लिए जा रहे हैं। देख लीजिए आप लोग आओ, आप लोग भी खा लो आके। देख लीजिए ये बन गया है, हम खाने के लिए जा रहे हैं। आओ भैया खा लो आके। किसी के लिए खाना हो तो आ जाओ। और हमारी सब्जी बनती है, नीलम बना रहे हैं। देख लीजिए परमा लाल ही बनेंगे आज। अब दरिया खाने के लिए हम जा रहे हैं भाई, आप लोग खा लो आके। सब्जी बन जाएगी, आपको दिखाएंगे।